So hello all, I welcome you all in our next video of Prayag Public School. This video is for class 9th, right? And today we are starting with English literature. If you remember, in our last video we have covered the chapter 2, that is determiners in English language, right? And with that we have completed the syllabus of first term, term 1 in English language, right? We have covered determiners, the definition, examples, then types of determiners, and with that we have completed the whole syllabus of term 1 in English language. So from today we are starting with English literature, right? So today I am starting with the lesson 3, that is the little girl, which is the part of term 1 syllabus in Beehive, right? So let's start class. So term 1, lesson 3, the little girl, right? So let us see what the chapter is saying. The little girl, that means it is the story about a little girl, uh, which has been or who has been discussed in this story, right? Like for example, this story is about a little girl, that what relation he is going through or he is having with her parents, right? So normally what happened is what happened that as a child, uh, during our childhood time, we used to face a lot of fear and a lot of no sentences from our parents, right? We encounter such things. So how we interact with that, how we face, how we feel with those sentences or with those behaviors of our parents. So this story is uh, about about a girl uh, who faces a lot of things uh, from her parents, especially from her father, right? So let read. Do you feel you know your parents better now, so uh, than when you were much younger, right? So now the here the author is asking us something which is very relevant to our childhood, right? So do you feel you know your parents better now? Now he is the author is saying कि क्या आपको लगता है कि आप अपने पेरेंट्स को अब ज़्यादा अच्छे से जानते हैं या समझते हैं दैन व्हेन यू वर मच यंगर, बजाय इसके कि जब आप बहुत छोटे थे, राइट? परहैप्स मीन्स मे बी. So perhaps you now understand the reason for some of their actions that used to upset you earlier, right? So perhaps means maybe. So इस स्टोरी को लिखने के बाद राइटर हमसे ये पूछ रहा है या ऑथर हमसे ये पूछ रहे हैं कि हो सकता है कि जो एक्शंस, मतलब जो आपके पेरेंट्स के एक्शंस आपको अपसेट करते थे बचपन में, खासकर कि हर बात पे टोकना, हर बात पे मना करना, ये सब चीज़ें पेरेंट्स करते ही हैं. तो वो चीज़ें यहाँ पे ऑथर बोला है कि हो सकता है कि अब जैसे जैसे आप बड़े हो चुके हैं वो चीज़ें आपको वो सारी जो उनकी दखल अंदाजी थी, ना बोलना, मना करना, डांट लगाना, वो सब उन सब के रीज़न्स क्या थे, ये आपको बड़े होकर के ही पता चलता है कि क्योंकि पहले जब डांट लगाते थे तो हमें लगता था कि या हम फील करते थे कि मतलब बहुत ख़राब है, हमारे घर वाले हमें मानते नहीं हैं, या दे डोंट लव अस एनी मोर, right? Just they always try to scold us, they always try to say no to us, all these things, ठीक? तो ये सारी चीज़ें हमें अपसेट कर देती हैं, बट इसका जो रीज़न है, इसका जो एक्चुअल रीज़न रहता है, जो रिज़ल्ट होता है, वो हमें बाद में समझ में आता है कि वाई दे ऑलवेज सेड नो टू अस फॉर मोस्ट ऑफ द थिंग्स, राइट? The story about a little girl whose feelings for her father change from fear to understanding. ठीक है? सो ये स्टोरी एक लिटिल गर्ल की है जिसकी फीलिंग चेंज हो जाती है, जो कि अपने पापा से बहुत डरती रहती है, और उसका डर, उसका यही डर किस में बदल जाता है, उसके पापा के टूवर्ड्स अंडरस्टैंडिंग में, ठीक है? कि वो डरना छोड़ के धीरे धीरे अपने पापा को या फादर को समझने लगती है. विल प्रॉबेबली फाइंड एन इको in every home, right? So we'll find an echo means that this story will make every one of us realize that whatever our parents did in the past time when we were much younger, and those things made us upset too. So later on,
in life we realize that those were the things that they did for betterment of our future and betterment for our life, right? So read further, class. To the little girl, he was a figure to be feared and avoided, right? So to the little girl, he was a figure to be feared. Figure to be feared means he was in a shape or appearance. मतलब उनका जो मतलब यहाँ पे ऑथर कहना चाह रहा है कि जो छोटी बच्ची थी, जो लिटिल गर्ल जिसके ऊपर ये कहानी है, उस कहानी में जो उसके पिता ही लगा हुआ है, तो ही मतलब उसके फादर की यहाँ बात हो रही है कि उस लिटिल गर्ल के लिए उसके फादर का जो शेप था, जो फिगर था, मतलब वो जैसे थे, वो बहुत ज़्यादा डरावना, मतलब उसको डर लगता था देखकर अपने पिता को, ठीक है, अपने फादर को देख के उसे बहुत डर लगता था। वो जैसे भी शेप अपीयरेंस, मतलब उनका जो भी मतलब जो भी वो जो भी देख पाती थी अपने फादर में, वो उस चीज़ को लेकर के वो बहुत डरती थी अपने फादर से। मतलब जो भी उनका फिज़िक था, जो भी उनकी बॉडी थी, शेप था, उससे बहुत उसे डर लगता था उस छोटी बच्ची को। एंड अवॉइडेड मतलब वो ज़्यादातर अपने फादर को अवॉइड ही करती थी, मतलब दूर दूर रहती थी, वो जल्दी सामने नहीं पढ़ना चाहती थी। एवरी मॉर्निंग बिफोर गोइंग टू वर्क ही केम इन टू हर रूम एंड गेव हर अ कैजुअल किस, राइट। और हर सुबह उसके पापा जब भी काम करने के लिए जाते थे तो वो उसके रूम में आया करते थे और उसे वो एक कैजुअल किस दे के चले जाते थे। टू विच शी रिस्पॉन्डेड विद गुड बाय फादर, और हमेशा उसका रिस्पॉन्ड क्या रहता था, गुड बाय फादर, ठीक है। इतना कह के वो घर में रुक जाती थी और उसके पापा कहाँ चले जाते थे, अपने काम पे। एंड ओ देर वॉज अ ग्लैड सेंस ऑफ रिलीफ, ग्लैड मीन्स हैप्पी एंड सेंस ऑफ रिलीफ मीन्स रिलैक्सेशन, ठीक है। when she heard the noise of the carriage means vehicle, right, growing fainter and fainter means faded, मतलब धुंधली पड़ जाना, down the long road। और जैसे ही वो गुड बाय कहती थी तो उसके पापा क्या करते थे, घर छोड़ देते थे, मतलब अपने काम पे चले जाते थे। और जैसे वो काम पे जाते थे, मतलब जैसे ही घर छोड़ के वो जाते थे, तो ये बहुत रिलैक्स प्रोवाइड करता था किसको, उस छोटी सी बच्ची को। क्यों? क्योंकि अब उसके पापा घर में नहीं रहते थे और वो आराम से उतनी देर तक, जितनी देर उसके पापा फिर से लौट के घर में नहीं आते थे, दोपहर तक या शाम तक, उतनी देर वो आराम से रिलैक्स होकर पूरे घर में खेलती और घूमती थी, ठीक है। क्योंकि उनके रहने पे तो वो उसको अवॉइड करती थी, उसे डर लगता था। तो इस वजह से जैसे उसके पापा जाते थे तो उसको क्या मिल जाता था, अ काइंड ऑफ अ फ्रीडम, रिलैक्सेशन मिल जाता था। व्हेन शी हर्ड द नॉइस ऑफ द कैरेज, और कब उसे सबसे ज़्यादा सुकून मिलता था, जब वो कैरेज, मतलब जिस भी गाड़ी से या व्हीकल से, कैरेज मीन्स द कंटेनर, राइट। तो जिस भी व्हीकल से वो जाते थे, अपनी जिस भी गाड़ी से उसके फादर चले जाते थे, तो आप देखे होंगे कि गाड़ी जो स्टार्ट होती है घर में, तो आवाज़ तेज़ होती है, क्योंकि वो घर पे ही रहती है। या जब भी हमारी हम गाड़ी स्टार्ट करते हैं जाने के लिए, तो जब घर के एकदम घर में या घर के पास रहती, बाहर थोड़ा सा, तो बहुत आवाज़ करती है। फिर जैसे जैसे गाड़ी क्या होती है, मूव करने लगती है, दूर चली जाती है घर से, तो आवाज़ क्या हो जाती है, एकदम डिम हो जाती है, मतलब फेड हो जाती है। तो जैसे जैसे इसके फादर की व्हीकल की जो आवाज़ थी वो धीरे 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 एकदम कम हो जाती थी रोड पे जाते हुए, तो इसको सुकून मिलता था, उस बात से बहुत ज़्यादा सुकून मिलता था कि अब मैं यहाँ पे बहुत फ्री हूँ और मुझे डराने वाला या मुझे जिस चीज़ से डर लगता है इस घर में, वो बिल्कुल भी यहाँ प्रेजेंट नहीं है। In the evening, when he came home, she stood near the staircase and heard his loud voice in the hall. और जैसे ही शाम को वो घर आता आता था या आ जाता था, तो वो कहाँ रहती थी, वो स्टेयरकेस मतलब सीढ़ियों के आसपास रहती थी, और उसकी एंड हर्ड हिज लाउड वॉइस इन द हॉल, और उसकी आवाज़ तुरंत उसने हॉल में खूब तेज़ से चिल्लाते हुए अपने फादर की आवाज़ उसने सुनी। ब्रिंग माई टी इन टू द ड्राइंग रूम, राइट। तो वो पापा मतलब उसके जो पापा हैं वो क्या बोल रहे हैं कि मेरी चाय ले आओ ड्राइंग रूम में। हैज़ेंट द पेपर कम एट, क्या अभी तक शाम का पेपर या जो पेपर है, न्यूज़पेपर है, वो नहीं आया है। मदर गो एंड सी माई पेपर्स आउट देयर। अब मदर यहाँ पे किसको रेफ़र कर रहा है कि इस लिटिल गर्ल की मम्मी को, ठीक है, कि उसके पापा उसकी मम्मी को बुला रहे हैं और उनसे बोल रहे हैं और उसकी माँ से बोल रहे हैं कि जाओ आप देखो कि मेरा पेपर कहाँ है, ठीक है। एंड ब्रिंग मी माई स्लीपर्स, और मेरी चप्पलें भी साथ में लेके आना, मतलब पेपर के साथ साथ मेरी चप्पलें भी लेकर आना, राइट। सो नाउ यू कैन सी दैट हाउ द फादर इज़ रिएक्टिंग with the little girl, right? Up till now he is reacting very good, right, with the little girl, and but the loud noise
is making, and the physique of the father was the only problem with this little girl, that she was having the fear, a very a much fear, or a very big fear of her father, or due to her father, right? Let's proceed further, class. Kezia, mother would call to her, if you are a good girl, you can come down and take off father's boot, right? So Kezia, now अब इस लिटिल गर्ल का नाम क्या है? केजिया, ठीक है, एक छोटी सी जो बच्ची जिसके ऊपर ये कहानी है उसका नाम क्या है? केजिया. मदर वुड कॉल टू हर, अब उसे उसकी मम्मी ने उसे बुलाया, ठीक है. इफ़ यू आर अ गुड गर्ल यू कैन कम डाउन, अगर तुम एक अच्छी बच्ची हो, मम्मी पापा का कहना मानती हो, तो तुम आओ नीचे, मतलब नीचे आओ सीढ़ियों से उतर के, और जाके अपने फादर का जो बूट है उसे उतार दो और निकाल के रख दो. स्लोली द गर्ल वुड स्लिप डाउन. सो स्लिप डाउन मीन्स मतलब धीरे धीरे आना, बहुत धीमे धीमे चलना, या अनविलिंगली. अनविलिंगली का मतलब है बिना मन के किसी काम को करना. मीन्स आपका मन नहीं कर रहा है फिर भी आपको काम करना पड़ रहा है, तो दैट मीन्स यू आर डूइंग दैट वर्क अनविलिंगली, राइट? नॉट विलिंग टू वर्क, यू आर नॉट विलिंग टू वर्क, बट somebody हैज़ फोर्स्ड यू टू वर्क, राइट? सो स्लोली द गर्ल वुड स्लिप डाउन द स्टेयर्स, मतलब धीरे धीरे वो सीढ़ियों के नीचे उतरती है, ठीक है. मोर स्लोली स्टिल अक्रॉस द हॉल, और बहुत धीरे धीरे वो हॉल की तरफ से जाना शुरू कर देती है. अभी वो हॉल के दूसरे तरफ ही है. स्टिल अक्रॉस द हॉल मीन्स ऑन द अदर साइड ऑफ द हॉल ही वो वहाँ पे है. अभी वो ड्राइंग रूम में नहीं पहुँची है जहाँ पे उसका फादर है. एंड पुश ओपन द ड्राइंग रूम डोर, और धीरे धीरे उस हॉल से क्रॉस होते हुए अब वो ड्राइंग रूम तक पहुँच गई है और उसका दरवाज़ा वो खोल रही है. By that time he had his spectacles on and looked at her over them in a way that was terrifying to the little girl, right? और इतनी देर से, जब से मतलब इतनी देर में कि जब तक वो सीढ़ियों से उतरी, फिर हॉल को क्रॉस किया, फिर ड्राइंग रूम का दरवाज़ा खोलने तक, जब तक वो अंदर चली नहीं गई ड्राइंग रूम तक, या ड्राइंग रूम के अंदर, तो इतनी देर में, मतलब इस टाइम में उसके फादर ने क्या किया? अपना स्पेक्टिकल मतलब अपने चश्मे को निकाला, ठीक है, और उसको आँखों में लगा लिया. क्यों? क्योंकि न्यूज़पेपर पढ़ने वाला था, तो वो चश्मा निकालता है, अपने आँखों पे लगा लेता है. एंड लुक्ड एट हर ओवर देम. अब आपने कई बार देखा होगा कि चश्मा कई लोग तो आँखों से एकदम लगा के पहनते हैं. कुछ लोग नाक पे रख कर पहनते हैं. तो नाक के ऊपर रख के पहनने का मतलब है कि अगर वो सीधा देखते हैं तो उनकी जो आँखें हैं उसकी वो एकदम चश्मे के ऊपर से उनको चश्मे के ऊपर से दिखती है, राइट? सो इसी तरीके से वो उसको देख रहा था, केजिया को, और इस देखने के तरीके से केजिया को क्या लग रहा था? बहुत ज़्यादा डर लग रहा था. उसको लग रहा था कि मेरे पापा क्या कर रहे हैं, मुझे गुस्से में देख रहे हैं, राइट? सो बाय दैट टाइम ही हैड हिज स्पेक्टिकल्स ऑन एंड लुक्ड एट हर ओवर देम, इसीलिए लिखा है ओवर देम, मतलब वो चश्मे के ऊपर से. इन अ वे दैट वॉज टेरिफाइंग टू द लिटिल गर्ल, और इस तरीके से देख रहा था कि वो उसकी बेटी को इस तरीके से अपने पापा जिस हिसाब से उसके पापा उसको देख रहे थे, वो उसको बहुत ज़्यादा, उस छोटी लड़की को बहुत ज़्यादा डर लग रहा था. टेरिफाइंग मीन्स हॉरिबल और फियरफुल, राइट? वेल केजिया हरी अप एंड पुल ऑफ दीज बर्ड्स एंड टेक देम आउटसाइड, राइट? सो अब उसके फादर क्या बोल रहे हैं कि केजिया जल्दी करो, हरी अप मीन्स तुरंत आओ यहाँ पे, और पुल ऑफ मीन्स टू रिमूव, इन बूट्स को रिमूव करो और इनको बाहर जाके रख दो. हैव यू बीन अ गुड गर्ल टुडे? अब वो उससे पूछ रहा है कि क्या तुम आज मतलब अच्छे से रही हो, मतलब क्या तुमने मम्मी का और घर में जो लोग हैं उनका कहना माना, और क्या तुमने बाकी अपने सारे काम जो भी हैं वो सब टाइमली किए हैं? दैट मीन्स हैव यू बीन अ गुड गर्ल टुडे? आई डोंट नो फादर, इस तरीके से वो बोलती है, राइट? लेट प्रोसीड फॉर द क्लास. नाउ it is written you don't know. That means the father is repeating the same word that was just spoken by the little girl. वो भी थोड़ा सा हिचकिचा के पॉज कर के बोल रही थी, और ये भी पॉज कर के उसी को रिपीट करता है उसका फादर. इफ़ यू स्टटर like that mother will have to take you to the doctor. stutter means stammering आपने सुना होगा, हकलाना जिसे बोलते हैं. तो वो हकला के बोल रही थी, और उसी जो भी सेंटेंस उसने हकला के बोला था, उसी सेंटेंस को उसके फादर ने भी रिपीट किया. किस सेंस में? उसी हकलाने के सेंस में, या उसी टोन में, ठीक है. इफ़ यू स्टटर मीन्स stammering like that mother will have to take you to the doctor.
और उसके पापा आगे बोलते हैं कि अगर तुम इसी तरह हकला कर बात करोगी सबसे और मुझसे भी, तो मुझे लगता है कि तुम्हारी मम्मी को कहाँ ले जाना पड़ेगा तुमको, डॉक्टर के पास, ताकि वो तुम्हारा अच्छे से क्या कर सकें, चेकअप करवा सकें। शी नेवर स्टर्टर्ड विद अदर पीपल। सो वो कभी भी स्टर्टर्ड मतलब वो कभी भी हकलाती नहीं थी अगर वो दूसरे इंसानों से या दूसरे लोगों से बात करती थी। हैड क्वाइट गिवन इट अप। हैड क्वाइट गिवन इट अप, आप देख सकते हो बगल में मीनिंग लिखी है, स्टॉप्ड डूइंग इट। ठीक है, तो हालांकि जैसे छोटे बच्चे होते हैं तो उनका हकलाना बनता है, छोटे क्योंकि वो सही से बोल नहीं पाते हैं, तो हर लगभग 99% बच्चे क्या होते हैं उस टाइम पे ऐसी एज में हकलाते हैं। बट इसका हकलाना वो हकलाना नहीं था जो बच्चे नॉर्मली एज के बेसिस पे या ड्यू टू द रीज़न ऑफ एज वो किया करते हैं। इसका हकलाना इसलिए था क्योंकि ये अपने फादर से क्या करती थी, बहुत ज़्यादा डरती थी, राइट। सो हैड क्वाइट गिवन इट अप। तो हालांकि जब दूसरे लोगों से बात करती थी तो वो स्टैमरिंग नहीं करती थी, मतलब वो हकलाती नहीं थी, और इस चीज़ को उसने बहुत पहले ही छोड़ दिया था, मतलब वो हकला के बात नहीं करती थी। बट ओनली विद फादर बिकॉज देन शी वॉज ट्राइंग सो हार्ड टू से द वर्ड्स प्रॉपरली। बट सिर्फ अपने फादर के साथ जब बोलने की बात आती थी तो वो हकलाना शुरू कर देती थी। क्यों? क्योंकि उसे अपने फादर से बहुत ज़्यादा डर लगता था। बिकॉज देन शी वॉज ट्राइंग, क्यों? क्योंकि उसको बहुत ज़्यादा अंदर से क्या करना पड़ता था, एनर्जी गेन करनी पड़ती थी, बड़ा बहुत ज़्यादा हार्डवर्क इस हिसाब से करना पड़ता था कि ताकि वो प्रॉपरली एक अच्छे टोन में, एक अच्छे वर्ड्स में और प्रॉपर सेंटेंस में बिना पॉज किए वो एक अपने प्रॉपर सेंटेंस को बोल सके, किसके सामने, अपने फादर के सामने, जो कि वो बिल्कुल भी नहीं कर पाती थी। सो प्रॉपरली मीन्स नाइसली। व्हाट्स द मैटर, व्हाट आर यू लुकिंग सो रेस्ट अबाउट। सो उसके फादर ने पूछा, किससे, कीजिया से, कि क्या परेशानी है, तुम इतनी परेशान क्यों हो, मतलब इतनी अनहैप्पी क्यों हो या सैड क्यों हो। सो रेस्ट अबाउट मीन्स सैड, ठीक है। तो उससे पूछता है कि क्या हो गया, तुम इतना परेशान क्यों हो, मतलब तुम क्यों दुखी हो इतना। मदर, आई विश यू टॉट दिस चाइल्ड नॉट टू अपेयर ऑन द ब्रिंक ऑफ सुसाइड, राइट। सो मदर, इसका मतलब है अब वहाँ जो उसके फादर हैं वो उसकी मदर से बात कर रहे हैं और क्या बोलते हैं कि आई विश यू टॉट दिस चाइल्ड, मतलब मुझे लगता है या मुझे लग रहा है कि तुमने इसको इस मतलब केजिया को बता के रखा होगा कि इस तरीके से बिहेव ना करें, मतलब ऐसे लगता है, मतलब इस वजह से उन्होंने कहा कि केजिया को हमेशा देख के मुझे, मतलब जब फादर कह रहा है कि मैं केजिया को जब अपनी बेटी को देखता हूँ तो मुझे लगता है कि बहुत ज़्यादा सैड रहती है, हमेशा दुखी रहती है। तो इस वजह से ऐसा लगता है कि जैसे हम होते नहीं है, सैड हो जाते हैं, तो व्हेन पीपल गेट सैड, राइट, और दे व्हेन दे गेट ब्रोकन, राइट, सो व्हाट दे डू, दे कमिट सुसाइड, ठीक है, वो सुसाइड कर लेते हैं। तो वैसे यहाँ भी फादर उसके मदर से बोल रहे हैं कि मुझे लगता है कि तुमने इसे बताया होगा कि हमेशा ये जो सैड रहती है और एकदम तकलीफ़ में रहती है या इस तरीके से जो बिहेव करती है, मुझे लगता है कि तुमने इसे बताया होगा कि इस तरीके से नहीं रहा जाता, ठीक है, खुश रहा जाता है लाइफ में, और ये तो ऐसा लगता है कि जैसे ये बस अब सुसाइड ही करने वाली है, ठीक है। हेयर केजिया कैरी अप टी कप बैक टू द टेबल केयरफुली। और जो वो चाय लेके, मतलब अब चाय का कप उसके हाथ में है, केजिया के हाथ में, और वो धीरे धीरे टेबल पे केयरफुली उसको रख रही है, राइट। सो लेट प्रोसीड फॉर द क्लास। ओके, ही वॉज सो बिग, हिज हैंड्स एंड हिज नेक, स्पेशली हिज माउथ व्हेन ही yawned, राइट। सो ही वॉज सो बिग, मतलब वो बहुत बड़ा था। अगर अब ऑथर किसकी बात कर रहा है, उसके फादर की। ही वॉज सो बिग, हिज हैंड्स एंड हिज नेक, ठीक है, उसके उसके हाथ जो थे, उसका गला जो था, और स्पेशली उसका जो मुंह था, कब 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 और जब वो यॉर्निंग करता है। यॉर्निंग मतलब जब जब हमें नींद आती है तो हम क्या यॉर्निंग करते हैं, मतलब जमाई लेते हैं। तो जमाई के टाइम में उसका मुंह जिस हिसाब से भी खुलता था नींद आने की वजह से, तो वो और उसके हाथ, उसके गले, मतलब इतनी ज़्यादा, बहुत ज़्यादा उसके भयानक भयानक बड़े बड़े थे वो, ठीक है। उसके हाथों की अगर बात करें, उसके गले की बात करें, उसके मुंह की बात करें, खासकर यॉर्निंग के टाइम में, तो वो बहुत बड़े बड़े दिखते थे, जो कि उस छोटी सी बच्ची के लिए बहुत ज़्यादा डरावनी चीज़ों में से थे। सो लेट प्रोसीड फर्दर। On Sunday afternoon, grandmother sent her down to the drawing room to have a nice talk with father and mother, right? So on Sunday afternoons, मतलब हर संडे की दोपहर में, हर संडे की
दोपहर में ग्रैंड मदर, अब इसकी केजिया की एक दादी भी थी जो कि उसको भेजा करती थी कहाँ पे, ड्राइंग रूम में, ताकि वो जाके अपने फादर से और मदर से अच्छे से बात कर सके। बट द लिटिल गर्ल ऑलवेज फाउंड मदर रीडिंग एंड फादर स्ट्रेच्ड। स्ट्रेच्ड मीन आप देख सकते हो मैंने आगे लिखा है लाई डाउन, ठीक है, आउट ऑन द सोफा, his handkerchief on his face, his feet on one of the best cushions, sleeping soundly and snoring. Snoring means to make sound while sleeping, जिसे बोलते हैं हम खर्राटे लेना, ठीक है। बट द लिटिल गर्ल ऑलवेज फाउंड मदर रीडिंग बुक। अब आप देख सकते हो नीचे फोटो में कि उसकी मदर जो है वो पढ़ रही है क्या, न्यूज़पेपर। उसका फादर देखो मुंह पे हैंकरचीफ है, मतलब रुमाल डाल के सो रहा है, और उसका जो पैर है वो वन ऑफ द बेस्ट कुशन, मतलब बहुत अच्छी एक कुशन, मतलब पिलो पे अपना पैर रखकर सो रहा है। एक पिलो रखा है उसने अपने सर के नीचे और दूसरा पैर के नीचे, और वो और आप देख सकते हो केजिया कैसे उन दोनों को देख रही है। और यहाँ पे वो क्यों आई है, क्योंकि उसके ग्रैंड मदर ने बोला है कि गो एंड talk, have a nice talk with your mother and father, right? So but the little girl always found mother reading and father stretched means lie down, मतलब सोफे पे एकदम लेटा हुआ है, सो रहा है एकदम अच्छे से, out on the sofa, his handkerchief on his face, his feet on one of his best cushions, sleeping soundly and snoring, और वो खर्राटे लेकर आराम से सो रहा है। Let's proceed further class. She sat on a stool, gravely watched him until he woke and stretched, and asked the time then looked at her. Right? और वो वहाँ जाती है तो स्टूल पे बैठ जाती है और ग्रेवली मतलब बहुत ज़्यादा सीरियसली तरीके से अपने फादर को देखने लगती है। ग्रेवली मीन सीरियसली, बहुत सीरियस वे में अपने फादर को देखने लगती है। अनटिल ही वोक एंड स्ट्रेच, तब तक देखती है जब तक कि वो उठ नहीं जाता है, और स्ट्रेच मतलब अंगड़ाइयाँ नहीं लेता है या उठ के समय नहीं पूछता है। जैसे हम लोग सोते रहते हैं तो अचानक या नींद खुलती है तो हमारी आदत होती है ना कि हम इधर उधर देखते हैं फिर सो जाते हैं, या कई बार ऐसा होता है कि समय हम घड़ी में समय देखते हैं या लोगों से समय पूछ लेते हैं कि क्या समय हो रहा है। तो वो जाके स्टूल पे बैठी थी और अपने फादर को सोते हुए, पहले तो सो रहा था तो वो सोते हुए उसको कॉन्टीन्यूसली सीरियसली वे में देख रही थी। अनटिल ही वोक एंड स्ट्रेच्ड, ठीक है, जब तक कि वो उठता नहीं है और स्ट्रेच नहीं करता। स्ट्रेच मतलब थोड़ा सा इधर उधर करवटें नहीं बदलता है। एंड आस्क्स द टाइम देन लुक्ड एट हर, और फिर वो टाइम पूछता है और उसके बाद जैसे ही समय पूछता है वो सामने किसको देखता है, अपनी बेटी केजिया को, कि वो उसको सीरियस वे में देख रही होती है। डोंट स्टेयर सो केजिया, यू लुक लाइक अ लिटिल ब्राउन आउल, राइट। सो डोंट स्टेयर, स्टेयर मीन्स घूरना या टू गेज एट, ठीक है। तो वो उसका फादर कहता है अपनी बेटी केजिया से कि केजिया इस तरीके से मतलब क्यों देख रही हो, मतलब घूरो मत, ठीक है। यू लुक लाइक अ लिटिल ब्राउन आउल, और तुम किसकी तरह लग रही हो, तुम एक लिटिल ब्राउन आउल की तरह अभी दिख रही हो। जिस हिसाब से तुम मुझे घूर रही हो या देख रही हो, इस तरीके से तुम एक ब्राउन आउल की तरह दिख रही हो। वन डे when she was kept indoors with a cold, right, सो अब सर्दी का मौसम आ गया था तो उस दिन वो अंदर ही थी, ठीक है, क्योंकि बाहर सर्दी थी, बाहर ठंड थी, तो इस वजह से वो अंदर अपने दादी माँ के साथ थी। वन डे when she was kept indoors with a cold, her grandmother told her that father's birthday was next week, right. सो उसके मदर ने बताया, उसके ग्रैंड मदर ने, उसकी दादी माँ ने उसे बताया कि तुम्हारे फादर का बर्थडे अगले हफ्ते है। एंड सजेस्टेड शी शुड मेक हिम अ पेन कुशन, और सजेस्ट करती है मतलब उसे समझाती है या बताती है कि तुम्हें अपने फादर के लिए क्या बनाना चाहिए, एक पेन कुशन बनाना चाहिए, ठीक है, और पेन कुशन बना के तुम्हें उनको गिफ्ट करना चाहिए। पेन कुशन मीन्स अ काइंड ऑफ अ पिलो, ठीक है, पिलो बना के, क्योंकि वो अपने फादर को उसने देखा था कि आते ही कहाँ सोता है, सोफ़े पे, और सोफ़े पे आराम से एक पैर मतलब दोनों पैर एक तरफ उसके पिलो पे होता है और दूसरी तरफ उसका सर भी पिलो के नीचे होता है। तो इसी वजह से उसको सजेशन मिला अपनी दादी माँ से कि तुम ऐसा करो, पिलो एक पिन कुशन बनाओ फॉर अ गिफ्ट आउट ऑफ अ ब्यूटीफुल पीस ऑफ येलो सिल्क। तो उन्होंने बोला कि मतलब सिल्क के हेल्प से, येलो सिल्क के हेल्प से तुम एक ब्यूटीफुल सा पिन कुशन बनाओ, अपने फादर के बर्थडे पे उनको गिफ्ट दो, जो कि अगले हफ्ते आने वाला है। सो येलो सिल्क मीन्स फाइबर और थ्रेड, राइट। सो
उनसे उसकी दादी माँ ने बोला कि तुम ऐसा करो, जो येलो सिल्क होता है, मीन्स सिल्क मीन्स फाइबर और थ्रेड, उसकी हेल्प से उसके उसके हेल्प से तुम एक पिन कुशन मतलब पिलो बनाओ और अपने फादर को गिफ्ट करो, एंड ही विल बी वेरी हैप्पी when he will see your gift, as well as when he will see you doing something grateful for him, right? So let's proceed further, class. So today's homework is, students, you all have to write down the word meanings in your classwork copy and in the book itself too, right? So how I have just written, you have seen the way I have written in my book all the word meanings, right? So in the same way, you have to write down the word meanings in the book as well as in your copy, right? And you have to read the chapter अ लिटिल फर्दर एज वेल, ठीक है? जितना मैंने पढ़ाया है उसे भी आपको पढ़ना है फिर से, ठीक है? और जितना आगे अभी क्योंकि हम आगे भी स्टोरी ये पढ़ेंगे तो आगे भी आपको पढ़ना है, और जितना अभी मैंने पढ़ा दिया है, अगर जो वर्ड मैंने मार्क किया है, मीनिंग्स लिखा है, उनके अलावा मुझे आई नो कि उनके अलावा भी आपके पास कई सारे वर्ड्स जब आप उसको पढ़ोगे, ठीक है? जब स्टोरी पढ़ोगे, जो मैंने अभी कवर अप ऑलरेडी कर चुका है, जो मैंने कर लिया है, उसको जब आप फिर से पढ़ोगे तो कई सारे ऐसे वर्ड्स आपको मिलेंगे जिनकी मीनिंग आपको लिखना नेसेसरी होगी या ज़रूरी होगा। तो उन वर्ड्स की मीनिंग भी आप क्या करोगे, अपने बुक में लिखोगे, और उन वर्ड्स को मीनिंग के साथ अपने कॉपी में आप लिखोगे, ठीक है? और चैप्टर आपको जो मैंने पढ़ा दिया वो भी पढ़ना है, और जो मुझे आगे नेक्स्ट वीडियो में हम कवर अप करेंगे, लाइक द नेक्स्ट पार्ट ऑफ द स्टोरी, you also have to read that out, right? So students, in our next class we will continue with this same lesson, right? With the same lesson we will be continuing in our next class. Till then, take care and stay safe. Thank you, class.